दोस्तों, ये लड़का समुद्र में मछली पकड़ रहा होता है, तभी इसके कांटे भारी चीज में फंस जाता है। फिर ये लड़का चिल्लाकर कहता है, भाई जल्दी आओ, मुझे लगता है कोई बड़ा शिकार हाथ लगा है। फिर इसका भाई आवाज सुनकर जल्दी से यहाँ आ जाता है और कहता है, भाई इसे छोड़ दे, मुझे लगता है बड़ा मगरमच्छ फंस गया है। तब कहता है, नहीं भाई, जान लगाकर खींचो, कांटे में कोई खजाना फंस गया है। फिर इसका भाई चिल्लाकर कहता है, कोई है, हमारी मदद करो। तभी ये दोनों लड़के इनके आवाज सुनकर कहते हैं, लगता है कोई मुसीबत में है, चलो उनकी मदद करते हैं। फिर ये दोनों जल्दी से यहाँ भागकर आते हैं और कांटा खींचने में उनकी मदद करते हैं। फिर ये कांटा खींचते हैं तो उसमें एक 100 साल पुराना बॉक्स निकलता है। फिर ये चारों जने बॉक्स को उठाकर यहाँ ले आते हैं। तब ये आदमी कहता है, मुझे तो इसमें कोई कीमती खजाना लगता है, चलो इसे खोल कर देखते हैं। तभी ये हरामी लड़का खजाना के नाम सुनकर कहता है, मौलवी उसे खोलने से पहले एक बात सुन, हमने तुम्हारी जान बचाई है, इसमें जो निकलेगा आधा आधा बांटेंगे। तब ये मौलवी कहता है, ये मेरे भाई को मिला है, कुछ नहीं दूंगा। फिर ये बॉक्स उठाकर जाने लगता है। तभी ये लड़के, रुक जाओ बेटे, अगर अभी कोई लड़की इस शॉट में डांस कर रही होती तो तुम सब खुशी खुशी लाइक सब्सक्राइब कर देते, लेकिन आज मेरे लिए नहीं करोगे क्या? और कमेंट में मेरे स्वामी श्री राम का नाम भी लिख देना, तुम्हारा आगे का समय अच्छा। लास्ट में बॉक्स में करोड़ों का खजाना